थैंक यू। मम्मी मम्मी, क्या हुआ बेटा? वो देखो। हाँ? कोई दिवाली का पटाखा तो नहीं था? नहीं, दिवाली का पटाखा इतना ऊंचा नहीं उड़ सकता। ये कोई और बात है। क्लाइमेट कुछ अच्छा नहीं लग रहा। आच्छू, पता नहीं ऊपर से ये डस्ट जैसा क्या गिर रहा है। ये है मेरा शक्तिशाली नीम पावर ड्रिंक। ये नीम ड्रिंक पीने से तुम्हारा सबका जुकाम ठीक हो जाएगा और छींकना भी बंद हो जाएगा। अच्छी आच्छू, अच्छी अच्छी। इस नीम जूस से तुम सब हमेशा बीमारियों से दूर रहोगे। इसको पीने के बाद तुम्हें एक छींक भी नहीं आएगी। अच्छे। आपको भी छींक आ गई? आप भी पी लीजिए। जरूर, क्यों नहीं। अच्छी मुझे नहीं पीना ये कड़वा जूस। अच्छी आच्छू, आच्छू। अच्छू अच्छी। ये सब क्या हो रहा है? अच्छू। अरे वाह, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। शिवा, तुम मदद करने आए हो या मुसीबत बढ़ाने? आच्छू, आच्छू। सब नीचे छुप जाओ, नाना जी को छींक आने वाला है। तुम लोग जमीन पर क्या कर रहे हो? और ये ग्लास जमीन पर क्या कर रहा है? ये सब क्या हो रहा है? सारा वेदा सिटी छींक रहा है। कुछ तो गड़बड़ है। अच्छू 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 अच्छू। आखिर ये है क्या चीज? अच्छू अच्छू अच्छू। ये जरूर कोई एलियन वायरस है। देखो, ये जो कुछ भी है हर जगह फैला है। अच्छू अच्छी अच्छू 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 अच्छू। चोर चोर। लड्डू सिंह के होते हुए वेदा सिटी में क्राइम का होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। नामुमकिन। मेरा बैग वापस दिलाने के लिए शुक्रिया लड्डू सिंह जी। यही तो मेरा काम है, चुन चुन के क्रिमिनल्स को पकड़ना और धोना। धप्पा धप धप्पा धप है न पेड़ा राम। यस सर, पर मैं क्रिमिनल नहीं हूँ। पकड़ो उसे। नाक से निकली एक छींक से हाथ में आया चोर भाग गया। पेड़ा राम, पकड़ो उसे। मैं चोर को कैसे काबू में करूं? जब मैं
ये हमें उन जर्म्स से बचाएगा। और इससे तुम्हारी छींक भी रुक जाएगी। ये है मेरा फ्यूचरिस्टिक सुपर पावर माइक्रोस्कोप और ये हमें बताएगा कि ये जर्म्स आखिर हैं क्या। ये तो सच में एलियन जर्म्स ही हैं। हमें किसी ऊंची जगह से देखना होगा। आखिर ये एस्ट्रॉइड आ कहाँ रहा है? चलो मेरे साथ। शिवा बचाओ! थैंक शिवा। और ये एस्ट्रॉइड तो सीधा वेदा सिटी की तरफ ही आ रहा है। हमें सबको अलर्ट करना होगा। हेलो लड्डू सिंह जी, एक एस्ट्रॉइड सीधा वेदा सिटी की तरफ आ रहा है। सब लोगों को घर के अंदर ही रहने के लिए खबर कर दीजिए और सब लोगों को फेस मास्क लगाने के लिए बोल दीजिए ताकि वो अपनी छींकें रोक सके। एस्ट्रॉइड आ रहा है मेरी वेदा सिटी की ओर। मैं उस एस्ट्रॉइड को छोड़ूंगा नहीं। उस पहले सबको खबर करता हूँ। वेदा सिटी के लोगों, सावधान हो जाओ। एक एस्ट्रॉइड हमारी सिटी की तरफ आ रहा है। सब अपने अपने घर में ही रहो और छींक रोकने के लिए फेस मास्क पहन लो। जल्दी जल्दी। ये क्या हेलो स्पेस सेंटर, मैं वेदा सिटी से शिवा बोल रहा हूँ। एक एस्ट्रॉइड हमारे शहर की तरफ बढ़ रहा है। एस्टेरॉइड को डिस्ट्रॉय करने एक एंटीडोट मिसाइल लॉन्च कर रहे हैं। जब तक ये मिसाइल हिट नहीं करेगा तब तक हमें रुकना होगा। शुक्र है एस्टेरॉइड के डिस्ट्रॉय होते ही मैं अपने गाने की प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा, वरना इस मास्क के अंदर से तो बात करना भी मुश्किल हो गया है।